So, in the name of Almighty Allah, the Most Merciful and Magnificent. So, in this class, we have to learn about functions of proteins. So, in previous lecture, you people have studied about definition of proteins and classification of protein. But in this topic, we will focus only on functions of proteins. So, first of all, these are basically food which are rich in proteins. So, basically, ये वो तमाम food है जिसमें protein काफ़ी वाफर मकदार में मौजूद है. So, meat, egg, pulses are rich sources of proteins. So, these are basically top protein rich foods. So nuts are a best source of proteins. Eggs also contain a rich quantity of protein. Milk, chicken and oil seeds. So bunyadi taur pe ye wo tamam food hai jisme protein kaafi quantities mein paya jata hai. Next is, so these are basically different type of pulses which contain a major portion of proteins. So classification of protein. So protein ka classification, so first of all based on structure and second on based on composition. So jaisa ki aapne biochemistry class mein iske mutalliq jana hai ki प्रोटीन की मुख्तलिफ़ किस्म से हम इसकी क्लासिफिकेशन करते हैं. लेकिन यहाँ पे प्रोटीन की बेसिकली टू टाइप से क्लासिफिकेशन हुई है. फर्स्ट वन इज़ ऑन द बेसिस ऑफ स्ट्रक्चर एंड सेकंड वन ऑन द बेसिस ऑफ कंपोजिशन. सो बेस्ड ऑन स्ट्रक्चर प्रोटीन्स आर ऑफ थ्री टाइप्स. फर्स्ट वन इज़ फाइबरस प्रोटीन्स, ग्लोबुलर प्रोटीन्स एंड इंटरमीडिएट प्रोटीन्स. सो यू पीपल कैन गूगल इट टू नो अबाउट मच डिटेल ऑफ प्रोटीन स्ट्रक्चर. बुनियादी तौर पे इसकी जो स्ट्रक्चर है ये एक दूसरे से काफ़ी डिफरेंट है. लेकिन बेसिकली ऑल प्रोटीन आर कंसिस्ट ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ अमीनो एसिड. अमीनो एसिड्स आर बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ proteins. Second classification on the basis of composition. So iske do aqsam hai. First one is simple protein and conjugated proteins. So simple protein include albumins. Ise hum human serum albumin bhi kehte hai. Iske sath sath globulins, histones. So histone ke फर्दर टाइप्स है हिस्टोन 1, H1, H2, H3, H4 एंड H5 एंड स्क्लेरोप्रोटीन. जो कंजुगेटेड प्रोटीन्स होते हैं तो दे आर इन कंजुगेटेड फॉर्म. सो फॉस्फोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन, न्यूक्लियोप्रोटीन, क्रोमोप्रोटीन, लिफोप्रोटीन एंड मैनी मोर टाइप्स. So basically this is a brief overview of classification of protein. जो दूसरे classification है तो इसमें protein को function के लिहाज से भी classify किया गया है और other methods से मुख्तलिफ किस्म के authors ने protein की classification की है. So this is just for your knowledge. Next is function of protein. So basically these are highly complex nitrogenous substances. जितने भी प्रोटीन हैं तो basically वो मुख्तलिफ किस्म के अमीनो एसिड से बने हुए हैं. Basically there are 20 different types of अमीनो एसिड. So इसमें जो major component होता है, major element होता है, वो basically nitrogen होता है. Next is, in the growing animal an abundant supply of protein is needed to provide amino acid for synthesis of protein.
for the synthesis of structural protein. Next is, in the diet of an adult, protein is needed to maintain the proper level of body protein to build up new protein after a wasting disease. And the protein also supply amino acid essential for the synthesis of enzymes and proteinaceous hormone. So basically body में जितने भी amino acids है, enzyme है, तो वो सब protein से बने हैं. वैसे proteins का और काफ़ी important function है human body में, लेकिन जो एंजाइम की जो सिंथेसिस होती है, मुख्तलिफ़ किस्म के जो एंजाइम बॉडी में पाए जाते हैं, जैसा कि डाइजेस्टिव एंजाइम, मेटाबॉलिक एंजाइम और दूसरे जो एंजाइम है, तो इसकी जो सिंथेसिस होता है, इसमें भी प्रोटीन का काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल है. इसके साथ साथ जो हार्मोन होते हैं बॉडी में, मुख्तलिफ़ किस्म के ग्लैंड से, जितने भी ग्लैंड से बॉडी में, इनसे मुख्तलिफ़ किस्म के हार्मोन सिक्रेट होती है, तो इसमें भी प्रोटीन का काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल है. इसके साथ साथ जो दूसरे काफ़ी इम्पोर्टेंट फंक्शन है, इसमें इंक्लूड है द ऑप्टिमम रिक्वायरमेंट ऑफ प्रोटीन इन बैलेंस्ड डाइट इज 10 to 15% ऑफ टोटल एनर्जी इनटेक. जैसा कि हमने कार्बोहाइड्रेट के लेक्चर में डिस्कस किया था कि कार्बोहाइड्रेट ऑलमोस्ट cover 50 to 70% of balanced diet. So optimum requirement जो balanced diet में protein की होती है, so they are from 10 to 15%. They can also provide energy for the body need. So proteins का भी जो बुनियादी function है, to provide calories, to provide energy to the body. And last one is, 1 gram of protein burned in the body give 4 calories. So when 1 gram of protein utilized in body, burned inside the body, so they in reward they give 4 calories. Next is protein functions. So first of all, protein ki jo function hai wo hai catalysis. So catalysis mean enzyme that speed up chemical reaction. So जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया कि बॉडी में जितने भी हारमोन्स है, एंजाइम है, तो इसका जो बेसिक यूनिट है, तो वो होता है एमिनो एसिड. सो एंजाइम चूँकि बने होते हैं मुख्तलिफ किस्म के प्रोटीन से, तो एंजाइम का मेन जो फंक्शन है in view inside the body to speed up biochemical reaction, to speed up different type of chemical reaction inside the human body. Next is defense. So antibodies and complement protein attack pathogen. Next jo kaafi important function hai proteins ka, they are defense system of human body. Insaan ka jo defense system hai human body mein, jo एंटीबॉडीज पाए जाते हैं, मुख्तलिफ किस्म के एंटीबॉडीज जो पैथोजेंस के खिलाफ यूज होते हैं. तो पैथोजेंस वो होते हैं जैसा कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरियाज, फंजाई, वायरस एंड अदर स्मॉल माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म. जब वो पैथोजेंस, जब वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी में फॉरेन से आते हैं, बाहर से आते हैं, तो बॉडी में इम्यून सिस्टम और कम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट होता है, जो कि उस पैथोजन को, उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, उस फॉरेन एंटीजन को उसकी डिस्ट्रक्शन करते हैं. तो बेसिकली दिस इज़ आल्सो अ फंक्शन ऑफ प्रोटीन्स. सो एंटीबॉडीज का मुख्तलिफ किस्म के टाइप्स है, जैसा कि मुख्तलिफ किस्म के इम्यूनोग्लोबुलिन, जैसा कि इम्यूनोग्लोबुलिन ए, इम्यूनोग्लोबुलिन डी, इम्यूनोग्लोबुलिन एम, इम्यूनोग्लोबुलिन ई. नेक्स्ट इज मोमेंट. सो मोटर एंड कंट्रैक्टाइल प्रोटीन मूव द सेल आर मॉलिक्यूल विद इन द सेल. नेक्स्ट इज सिग्नलिंग. सो प्रोटीन डे कन्वे सिग्नल बिटवीन सेल्स. सो सिग्नलिंग, प्रोटीन डे कन्वे सिग्नल बिटवीन सेल्स. सो प्रोटीन का
जो काफ़ी इम्पोर्टेंट फंक्शन है, दे आर जस्ट अ सिग्नलिंग मॉलिक्यूल, दे हेल्प इन ट्रांसपोर्टेशन, दे हेल्प इन कन्वेइंग ऑफ मैसेज। सो मुख्तलिफ किस्म के सेल के दरमियान आपस में जो सेलुलर कम्युनिकेशन होता है, एक सेल से दूसरे सिग्नल में जब सिग्नल जाती है, प्री साइनाप्टिक से होके पोस्ट साइनाप्टिक तक जब मैसेज कन्वे होता है, तो या तो वो मुख्तलिफ किस्म के हार्मोन से होता है या डायरेक्ट आयन एक्सचेंज से होता है। तो जो मुख्तलिफ किस्म के हार्मोन्स होते हैं जो कि न्यूरॉन्स टर्मिनल से सिक्रेट होते हैं, तो उसे हम कहते हैं प्री साइनाप्टिक न्यूरॉन्स। और जब वो पोस्ट साइनाप्टिक पे एक्शन करता है तो बेसिकली दे आर थ्रू न्यूरो ट्रांसमीटर्स एंड डिफरेंट टाइप ऑफ हार्मोन्स। सो बेसिकली दिस इज ऑल्सो अ मेन फंक्शन, मेन रोल ऑफ प्रोटीन। नेक्स्ट इज स्ट्रक्चरल प्रोटीन। सो स्ट्रक्चरल प्रोटीन डिफाइन सेल शेप एंड कंप्राइज बॉडी स्ट्रक्चर। सो बेसिकली सेल का जो स्ट्रक्चर होता है, सेल मेम्ब्रेन होता है, तो इसमें भी काफ़ी क्वांटिटी में प्रोटीन मौजूद होता है। और सेल की जो शेप होती है, सेल की जो स्ट्रक्चर होती है, उसकी जो प्रॉपर साइज होती है, तो इट इज़ आल्सो ड्यू टू डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोटीन। एंड लास्ट बट मोस्ट इम्पॉर्टेंट फंक्शन इज ट्रांसपोर्ट, कैरी मटेरियल, मेम्ब्रेन कंट्रोल डिफरेंट टाइप ऑफ मोमेंट ऑफ सिग्नलिंग मॉलिक्यूल। सो बेसिकली कैटालाइसिस, डिफेंस सिस्टम, मोमेंट ऑफ मोमेंट, सिग्नलिंग स्ट्रक्चर एंड ट्रांसपोर्ट। तो इसके अलावा भी काफ़ी इम्पोर्टेंट फंक्शन है प्रोटीन्स के, बट दीज सिक्स पॉइंट विच आई हैव मैंशन दीज आर टू मच इम्पोर्टेंट। नेक्स्ट इज सो थैंक यू, दिस ऑल अबाउट फंक्शन ऑफ प्रोटीन। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।